हेलो गाइस, जय महाराज। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ ब्रोजेटेक्स सिरप का। ब्रोजेटेक्स सिरप एक वेट कफ सिरप है तथा एक्सपेक्टोरेंट है, मतलब ये कफ वाली खांसी तथा जो कफ जमा रहता है उसमें यूज़ की जाती है। इसमें ड्रग की बात करें तो आपको टर्बिटोलिन सल्फेट, प्रोमिक्सिन और गावाफेन से मिल जाएगा। इसके प्राइस की बात करें, ये आपको 156 रुपये में मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी। ये डॉक्टर रेड्डी कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसका डोज की बात करें तो 5 साल के बाद स्टार्ट होती है। 5-5 ml सुबह शाम या दिन में 3 बार ले सकते हैं 5 से 7 साल तक। उसके बाद 7.5 ml सुबह शाम, और उसके बाद एडल्ट डोज 10 ml दिन में 2 या 3 बार आप ले सकते हैं। धन्यवाद।